अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मेरा गला कुछ ख़राब था तो मैंने कहा कि मैं अपने गले के लिए कुछ बनाती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ गले ख़राब के लिए। तो उसके लिए मैंने ये 2 कप पानी लिया है, ये अदरक का 1 पीस लिया है, 2 दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, 3 लौंग लिए हैं, 6 ये है काली मिर्च है 6 दाने और थोड़ी सी हल्दी है और इसमें हनी डलेगा और ये छोटी इलायची 2। बस पानी का बॉईल होने का वेट करती हूँ और उसके बाद मैं अदरक को थोड़ा सा कद्दूकस करके इसमें डालती हूँ और आपको दिखाती हूँ। जी तो देखिए मैंने अदरक को ग्राइंड करके डाल दिया है पानी में। अब बॉईल आने का वेट कर रही हूँ कि 2-3 बॉईल आ जाएँ, फिर बाकी चीज़ें इसमें मैं ऐड करती हूँ। अब आपने इसमें सारी चीज़ें डाल देनी है, दालचीनी, छोटी इलायची, 3 लौंग, ये 6 मैंने लिए हैं काली मिर्च के दाने और ये हल्दी। इसको थोड़ी देर के लिए पकने दें, हर चीज़ का असर निकल जाए, फिर हम आपको दिखाते हैं, बताते हैं। जी तो ये देखें पानी हमारा पक गया है। अब मैं इसको यहाँ कप में डालती हूँ। जी अब मैं इसमें हनी ऐड करूँगी। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपका गला दर्द करता है, खांसी है, फ्लू है, जो उसके लिए दिन में 2 से 3 बार ये ड्रिंक ज़रूर बना के पीजिएगा। इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे आप। और इसी के साथ अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और अगर पसंद आए तो शेयर कीजिएगा। बाय।